गया था। पुल बह गए, जिससे डरे हुए तीर्थयात्रियों के बचने के रास्ते बंद हो गए। जैसे ही बाढ़ का पानी कम हुआ, तबाही की असली हद भयावह रूप से साफ हो गई। कभी साफ सुथरी घाटी अब खंडहर में पड़ी थी, जो प्रकृति की अदम्य शक्ति की एक भयानक याद दिलाती थी। घर और दुकानें मलबे में बदल गए थे। पहले कीर्तन और प्रार्थनाओं के विपरीत हवा मृतकों की खामोशी से भारी थी। मौत और सड़न की बदबू हर जगह फैली हुई थी, जो आपदा में खोए हुए जीवन का एक भयानक प्रमाण थी। पूरी तबाही के बीच आशा की एक किरण उभरी। केदारनाथ मंदिर हालांकि क्षतिग्रस्त हो गया था, लेकिन फिर भी दृढ़ता से खड़ा था। बाढ़ उसके चारों ओर फैल गई थी, लेकिन गर्भगृह अछूता रहा। लाखों लोगों के विश्वास को उनके पूजनीय मंदिर के बचने में सांत्वना मिली। इसे एक दिव्य संकेत के रूप में देखा गया, अकल्पनीय त्रासदी के सामने लचीलेपन का प्रतीक। कहानी यह है कि बाढ़ के पानी में बहकर आया एक विशालकाय पत्थर मंदिर के पीछे फंस गया। ये चमत्कारी पत्थर, जैसा कि इसे कहा जाने लगा, एक ढाल का काम करता था, जिसने बाढ़ के पूरे वेग को मुख्य संरचना से दूर कर दिया। चाहे चमत्कार हो या भाग्य, केदारनाथ मंदिर का बचाव उन काले समय में आशा की एक बहुत जरूरी किरण प्रदान करता था। यह विश्वास की स्थायी भावना का प्रमाण बन गया, निराशा के बीच आशा का प्रतीक। जैसे ही आपदा की खबर फैली, देश बचाव कार्य में जुट गया। भारतीय सेना, वायुसेना और अर्धसैनिक बलों ने एक बड़ा बचाव अभियान शुरू किया। हेलीकॉप्टरों ने फंसे हुए तीर्थयात्रियों को निकालने और आवश्यक आपूर्ति पहुंचाने के लिए खराब मौसम की परवाह किए बिना काम किया। बचाव कर्मियों ने अपनी जान जोखिम में डालकर तबाह घाटी से बचे लोगों को निकालने के लिए अथक प्रयास किया। खंडहरों से साहस और करुणा की कहानियां सामने आईं। स्थानीय ग्रामीणों ने, जिन्हें खुद नुकसान हुआ था, अपने घर और दिल फंसे हुए तीर्थयात्रियों के लिए खोल दिए। उन्होंने अपने घटते खाद्य भंडार को साझा किया और घायलों को आराम और देखभाल प्रदान की। डॉक्टरों और नर्सों ने घायलों की देखभाल और बीमारी के प्रकोप को रोकने के लिए 24 घंटे काम किया। एकता और लचीलेपन की भावना अंधेरे में चमक उठी, जो मानव आत्मा की ताकत का प्रमाण थी। केदारनाथ आपदा ने अनगिनत लोगों के जीवन पर एक अमिट छाप छोड़ी। परिवार बिखर गए, उनके सपने और आकांक्षाएं जल प्रलय में बह गए। नुकसान की कहानियां दिल दहला